क्या कभी आपने यह सुना है कि राम ने 50 किलोमीटर पर आर पर छींक मारी? अरे ये बात सही है। आमतौर पर हर व्यक्ति 50 किलोमीटर से लेके 150 किलोमीटर पर आर तक ही छींक मारता है, अगर वो एक्टिंग ना करे तो। जैसे ये। छींकने की स्पीड लंग कैपेसिटी पर भी डिपेंड करती है। एक व्यक्ति जो हर रोज स्मोक करता है, क्या उसकी लंग कैपेसिटी बढ़ेगी या हो जाएगी कम? कमेंट्स में बताओ।